हेलो गाइस, वंस अगेन ऑल ऑफ यू वेलकम टू अवर क्लास ऑफ इंग्लिश वेयर वी लर्न हाउ टू राइट अ डिबेट। सो इन आवर प्रीवियस सेक्शन वी लर्न दैट व्हाट इज द मीनिंग ऑफ डिबेट एंड ऑल्सो यू लर्न सम ऑफ द पॉइंट्स दैट यू हैव टू कीप इन माइंड वाइल राइटिंग द डिबेट। यू ऑल्सो कंपेयर द फॉर्मेट ऑफ डिबेट राइटिंग एंड स्पीच राइटिंग एंड यू फाइंड दैट देयर इज नॉट सो मच डिफरेंस बिटवीन दीज टू। But in debate writing, we have to be a little bit careful while to choose our topic, because in that we have to choose the side, okay, for which motion we are going to write. We have to discuss, we have to set in our mind earlier. This is the main difference between the debate and speech writing. Otherwise, all the four sections, introduction, announcement, body, okay, problem, solution, conclusion, all the things are alike. In the ending, we also thank in both the topic. So the difference is only that for debate writing, we have to declare for which motion we are going. Okay. So once more, we are just now here discuss that what we have to do while writing a debate and what we don't have to do while writing the debate. So first of all, let us discuss the important point that you have to keep in mind while writing debate writing. Okay, so first of all, do's, it means the point that you have to be careful. So first of all, before you begin the writing, write down all the points at the back of your answer sheet so that you do not forget relevant points while writing, like the speech. Of course, in advance we have to make a draft of what we are going to write in our debate. It means 5 to 6 or 7 to 8 points we have to write in bullet form at the back of your sheet so that you can have a clear cut mind map in which direction we have to go. It will allow you no more destruction, okay? It will just maintain the balance of your topic, okay? So now, the first thing is that, first of all, you have to decide for which motion you are going to discuss in your debate, and then just make a rough draft at the end of your sheet so that you can discuss only the relevant points, okay? This also helps you in maintaining a sequence. So in this way, you are able to maintain a proper sequence, because sequencing is very necessary for any writing topic, any writing section. While we are writing report, speech, debate, or we are writing article, we have to maintain a proper sequence so that we can make a problem theme. So that we can make a proper theme, then discussion, data analysis, then its cause, effects, and then providing the solution, and at last we just discuss the conclusion. In this way, we have to maintain a sequence. So after making the sequence, after writing whole the debate, we have to check for all the grammatical accuracy and for the spellings. Of course, you have to be careful that you have to leave as a line, space of a line between the paragraphs, okay? How many the paragraphs are you going to write? You have to maintain a line gap so that it will give the clear idea to the checker that you have given a very good presentation, because it's a matter of presentation only. Next important thing is underlining the main points is very important. Of course, yes, underlining is very important, but in case we have less time, we cannot underline the matter. We can underline the main things only in the case if we have the time. So you can do this work only at the end of your exam, okay? You can underline the important point, theme, or even the word or phrase with a pencil at the end of your exam. Always have a few general codes, so it will be have a very good impact on the checker if you start and end your debate and speech with a proper quotation. So keep advance some quotes in your mind so that you can deliver it while you are writing debate or speech. Okay, it will also improve your presentation and shows that you have prepared well your material. Read a lot of debate. It means only one topic, we cannot cram.
we have to take our themes from different resources, like the reference book, from the news, from magazine, or from the debate going on at some channel. So you can take so many it means you can take so many examples from your surrounding in the form of newspaper, magazine. Okay, in newspaper you will look for the editorial page. ठीक है, संपादकीय जो पेज होता है उसी की तरफ आप ध्यान रखेंगे, उसी को आप ध्यान से पढ़ेंगे, बिकॉज इट विल हेल्प यू अ लॉट इन योर कमिंग डेज व्हाइल यू आर गोइंग टू विजिट इन द कॉम्पिटेटिव एग्जाम. देन इट विल हेल्प यू अ लॉट इफ यू आर रीडिंग द एडिटोरियल पेज. द स्टूडेंट्स दोज हु आर प्रिपेयरिंग फॉर द NDA, CLAT, IAS, IPS, दोज मस्ट मेक नोट्स or just read the editorial page. It means in that editorial page में क्या होते हैं कि आपको important जो issues होते हैं उनसे related rational views दी जाते हैं कि क्या ऐसा होना चाहिए, ऐसा हुआ है तो क्यों हुआ है, यानी कि depth में हर एक topic को discuss किया जाता है जो current में होते हैं वो. ठीक है, उसके बाद वो कह रहे हैं फिर भी आपके लिए रिकमेंड किया जाता है कि आपको सभी मेजर इश्यूज़ की इंफॉर्मेशन अपने पास रखनी चाहिए. और वो सारे मेजर इश्यूज़ कहाँ मिलते हैं, जो मैंने अभी भी बताया है, ऑडिटोरियल पेज में मिलते हैं आपके. ठीक है, वहाँ पे क्या होता है, सारे के सारे एनवायरमेंटल इश्यूज़, पॉलिटिकल इश्यूज़, सोशल इश्यूज़, जो कि हमारे करंट इश्यूज़ चल रहे हैं वो सारे डिस्कस होते हैं. ठीक है, सो नाउ लेट्स हैव सम डोंट्स. चलो डूज तो उन्हें बहुत सारे पढ़ लिए हैं. ठीक है, जैसे कि यहाँ पे भी आपको डूज के बारे में क्या क्या बताते हैं कि आपको चलो कुछ सैम्पल पेपर भी दे देते हैं. ठीक है, आपकी प्रॉब्लम भी रिलेवेंट हो जाती है. जैसे कि समझो एक ग्लोबल लेवल पे आपको लिखना होता है तो वहाँ पे आपको एग्जाम्पल लेने होंगे कि किस तरह से ग्लोबल लेवल पे जो मीडिया है वहाँ पे कैसे कैसे उसका मिसयूज़ किया जाता है. जैसे स्प्रेडिंग ऑफ फेक इन्फॉर्मेशन कर सकते हैं, मॉब लिंचिंग कर सकते हैं, रिड्यूस द फिजिकल एक्टिविटीज़ इन चिल्ड्रन रिजल्टिंग इन पुअर हेल्थ. ठीक है, ये सब कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं ज़्यादातर नेटवर्क वगैरह का यूज़ करने से, सोशल नेटवर्क का यूज़ करने से. ओके, तो यहाँ पे कुछ डोंट्स भी हैं, यानी कि जो आपको काम नहीं करने हैं जब आप डिबेट लिख रहे हो तब. नेवर मेंशन एनी ऑफ योर पर्सनल डिटेल, कोई भी अपनी पर्सनल डिटेल यानी कि नेम, स्कूल नेम, एड्रेस, या आपने कुछ नहीं लिखना, खुद का एक्चुअल नेम, स्कूल नेम, एड्रेस नहीं देना. वट एवर बी रिटन इन योर क्वेश्चन पेपर यू हैव टू गिव दैट. नेवर राइट इन वन गो. वन गो का मतलब यू शुड नॉट राइट ऑल द थिंग्स इन वन पैराग्राफ ओनली. मेक द प्रॉपर डिविजन, make a proper presentation so that you can put all the things in a proper format. Also maintain the gap of one line between the paragraph those you are going to discuss. चलिए next, do not use slangs or short forms. हमने short forms का बिल्कुल भी use नहीं करना है. ठीक है, do not write the wrong fact if we don't have any fact in our hand. So we should not give them the false information. Okay, it will have a very bad impact. It shows that you didn't prepare your matter very well and only just you are bragging. So don't write wrong facts. Try not to exceed the prescribed word limit. Of course, for the 10 mark you have to go for 150 to 200 words. Never try to cross the limit. Okay, do not invest too much time. Of course, it's suggestible to you that you have to go for 150 to 200 words. But if you have the shortage of the time, don't give so much time to it. Just maintain the time limit. So, now we learned that debate is a type of contest. इन द फॉर्म ऑफ आर्ग्यूमेंट, ये एक ऐसी प्रतियोगिता होती है जिसमें हम आर्ग्यूमेंट्स करते हैं, डिस्प्यूट करते हैं, कंट्रोवर्सी करते हैं, डिस्कशन करते हैं. ठीक है, यानी कि आर्ग्यूमेंट भी हो जाती है, आपस में एक दूसरे से बहस भी करते हैं, डिस्प्यूट भी हो जाते हैं, थोड़े से मनमुटाव भी हो जाते हैं कि वो क्या कहता है कि हम इसकी साइड लेना चाहते हैं, दूसरे कहते हैं साइड नहीं लेनी चाहिए. कंट्रोवर्सी भी हो जाती है. कंट्रोवर्सी क्या होती है? कंट्रोवर्सी में होता है एक दूसरे के प्रति उलझन पैदा हो जाती है कि ये ठीक करे वो गलत कह रहे हैं. ठीक है, डिस्कशन करना होता है. इट इज़ यूजली टू persons और टू teams. ऑफ़ कोर्स ये दो पर्सन या दो टीम के बीच में ही होती है डिबेट, लेकिन जब एग्ज़ाम में है तो ऐसा नहीं कि आप अपने साथ वाले के साथ, जो बैठा हुआ है उसके साथ बहस करने लग जाएं. ठीक
ठीक है, कि तुम ये लिख रहे हो तो मैं ये लिखूंगा, नहीं। जो पॉइंट आपको लिखते हुए स्ट्रोंग लग रहा है कि हाँ हमें फॉर द मोशन जाना है, अगेंस्ट द मोशन जाना है, तो सबसे पहले उसको चूज कीजिए। ओके, सो पॉइंट्स टू रिमेंबर, राइट द हेडिंग। सबसे पहले ये हमें पॉइंट को ध्यान रखना है, क्या कि सबसे पहले हेडिंग लिखना है, टॉपिक लिखना है डिबेट का, जैसे मैंने स्पीच का लिखा था ना, वैसे ही डिबेट की हेडिंग या फिर टॉपिक आपने लिख देना सबसे ऊपर। फिर नंबर दो हमें क्या करना है, गो फॉर द मोशन और अगेंस्ट द मोशन। ऑफ कोर्स यस, बिल्कुल उसके नीचे, हेडिंग के नीचे लिख देना है हमने फॉर द मोशन और अगेंस्ट द मोशन। उसके बाद शुरू होता हमारा इंट्रोडक्टरी पैराग्राफ, जहाँ पे हम एड्रेस करते हैं ऑडियंस को कि ऑनरेबल जजेस, लर्न टीचर एंड डियर स्टूडेंट्स, इट्स नॉट जस्ट रिकमेंडेबल दैट यू विल राइट द सेम एड्रेस, बट नो, यू कैन राइट द अनाउंसमेंट एज वी डिड इन स्पीच राइटिंग, द वन ऑफ द बेस्ट प्रेजेंटेशन वे वी डिड इन स्पीच राइटिंग, सो यू कैन अडॉप्ट दैट फॉर्मेट ऑफ इंट्रोडक्शन ऑल्सो। ठीक है, जस्ट बी कॉशियस फॉर द वन थिंग दैट इज जस्ट टू अनाउंसमेंट, अनाउंसमेंट फॉर द मोशन और अगेंस्ट द मोशन, अदरवाइज द एड्रेसिंग द सैल्यूटेशन कैन बी द सेम एज इन द स्पीच राइटिंग। ओके, जैसे हमें स्पीच राइटिंग में की थी, हम वैसे ही कर सकते हैं। स्टिक टू योर वर्ड पॉइंट, व्यू पॉइंट, ईदर इन फेवर और अगेंस्ट। ऑफकोर्स येस, वंस यू चूज योर टॉपिक, यू मस्ट बी अडेयर टू योर इशू। ओके, यू मस्ट बी अडेयर टू योर ओन आइडियाज, वेदर यू आर गोइंग फॉर द फेवर और अगेंस्ट, यू मस्ट कीप इन माइंड यू हैव टू प्रेजेंट स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स वट एवर बी द साइड यू हैव टेकन। ओपनिंग सेंटेंस हमने पहले कहा है, ओपनिंग सेंटेंस शुड टच द मेन थीम, मेन थीम होनी चाहिए, एंड इट शुड बी स्ट्रॉन्ग इनफ टू कैच द अटेंशन ऑफ द चेकर और द व्यूअर। ओके, अंत में हमने कंक्लूजन में भी बहुत ज़्यादा कॉशियस रहना है। इट इज़ मोस्ट अप्रोप्रिएट दैट वन सिंगल पैराग्राफ शुड डील विद वन थॉट ओनली। ठीक है, थरली, एक ही थॉट, एक जो विचार है उसको अच्छे से डिस्कस कर दो, तभी आपने दूसरा विचार लेना है, और बेहतर यही रहेगा जो आपका एक पॉइंट है, यानी कि अगर इंट्रोडक्शन है तो वो एक ही पैराग्राफ में होना चाहिए। ठीक है, आप अगर बॉडी में, कंटेंट में हम लिख रहे हैं दिस इज़ द कोज, तो कोज वाला एक ही पैराग्राफ होना चाहिए। ठीक है, फिर हम अगर इफेक्ट लिख रहे हैं तो इफेक्ट के लिए अनदर पैराग्राफ वी हैव टू टेक। तो इसलिए इसमें क्या कहा गया है कि अच्छा तो ये रहेगा कि एक थॉट के लिए आप एक ही पैराग्राफ लेंगे। बैंक अप द आर्ग्यूमेंट्स विद रिलेवेंट इन्फॉर्मेशन, सो जितने भी इंफॉर्मेशन रिलेटेड हैं आप अपने आर्ग्यूमेंट्स को उनसे क्या करेंगे, प्रूव करेंगे। टोटल एग्रीमेंट और डिसएग्रीमेंट विद द टॉपिक शुड बी एक्सप्रेस फोर्सफुली। तो हमने क्या करना है, हम किसी भी बात से सहमत हैं, नहीं सहमत हैं, उसको अच्छे से आपने एक्सप्रेस करना है, पूरे जोर दे के एक्सप्रेस करना है कि येस वी एग्री। अगर एग्री करते हैं तो क्यों करते हैं, फिर रीज़न आगे आपने मैंशन करना होगा। ओके, एंड क्लियरली बाई यूजिंग द फॉलोइंग, कुछ हम आपको एग्जाम्पल दे रहे हैं जिनको आप यूज़ करके अपने आइडियाज़ को अच्छे से फोर्स कर सकते हो, फोर्सफुली एक्सप्रेस कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पे दिया हुआ है, सबसे पहले आई वुड लाइक टू आर्ग्यू, ये भी कह सकते हो। अगर आप अपोजिट में जा रहे हो तो आप कह सकते हो आई वुड लाइक टू आर्ग्यू। आर्ग्यूमेंट तो तभी होता है ना जब हम अपोजिट कर रहे हैं, नहीं तो हम कहते हैं कि आई एम क्वाइट एग्री विद यू। अगर हम उसी की साइड लेते तो हम एग्री करते हैं, लेकिन यहाँ पे तो आर्ग्यू करने जा रहे हैं, आर्ग्यूमेंट्स करने जा रहे हैं। ठीक है, सो जब हम अपोजिट में जाएंगे तो आई वुड लाइक टू आर्ग्यू। इन माई ओपिनियन, ऑफकोर्स येस, जब हम अपोजिट जा रहे हैं तो इन माई ओपिनियन भी कह सकते हैं। मे आई आस्क, दिस इज ऑल्सो रिकमेंडेड। रेफर टू योर अपोनेंट्स व्यू एंड व्यूज, जब आप एग्री करते हैं तो, या फिर डिसएग्री में भी ले सकते हैं इस पॉइंट को। ठीक है, हम क्या कहते हैं, येस आई जस्ट वॉन्ट टू गिव द रेफरेंस ऑफ माई अपोनेंट्स व्यू दैट। ठीक है, हमारे जो अपोजिट पार्टी थे उसने जो जो व्यूज़ दिए उनका रेफरेंस भी हम दे सकते हैं। आई देयर फोर होल हार्टेडली सपोर्ट द व्यू दैट। ठीक है, पूरे तरीके से मैं अपने व्यूज़ को सपोर्ट कर रहा हूँ, जो व्यू है वो व्यू आपने मेंशन कर देना है। आई फील स्ट्रोंगली दैट, मैं बहुत स्ट्रोंगली फील कर रहा हूँ कि ऐसा ही होना चाहिए। माई नॉलेजेबल अपोनेंट हैज़ सबमिटेड दैट, जैसा कि मेरा ज्ञान वर्धनीय अपोनेंट ने अभी अभी बोला है। तो ये सब हमारे एक्सप्रेशन हमें क्या बताते हैं कि अपनी बात को ज़्यादा फोर्सफुली कहने के लिए हम ए टू जी इनमें से कोई भी एक्सप्रेशन एक या दो बार यूज़ कर सकते हैं, यानी कि थ्रू आउट द स्पीच हम इसको यूज़
कर सकते हैं। ठीक है, चलिए। सो नाउ वी हैव लर्न सो मेनी पॉइंट, वी हैव लर्न डूज एंड डोंट्स, वी हैव लर्न सम टिप्स टू कीप इन माइंड वाइल राइटिंग द डिबेट। आई थिंक यू आर एबल टू अंडरस्टैंड इट इन अ बेटर वे। सो जस्ट हैव वन एग्जाम्पल, आपको अभी एक एग्जाम्पल दे देती हूँ मैं डिबेट राइटिंग का, ठीक है, एंड एट होम यू विल जस्ट ट्राई इट। देखिए, सो यू आर मुकुल महिमा ऑफ एल्प्स पब्लिक स्कूल एंड योर स्कूल हैज ऑर्गेनाइज अ डिबेट ऑन सोशल मीडिया एंड इट्स इफेक्ट्स एंड यू विल बी पार्टिसिपेटिंग फ्रॉम योर स्कूल। प्रिपेयर योर व्यूज अगेंस्ट इन द फेवर ऑफ द मोशन। या तो आप अगेंस्ट में जाना है या फिर आपको फेवर में जाना है। तो सबसे पहले वो जा रहा है किसमें, फॉर द मोशन में। हमने लिख देना है सोशल मीडिया एंड इट्स इफेक्ट्स फॉर द मोशन। वेरी गुड। जैसे कि हमने बोला था पहला पॉइंट हेडिंग डालनी है, दूसरा पॉइंट इसने फॉर द मोशन यानी कि अपने मोशन को डिक्लेयर कर दिया है। अब बहुत अच्छी बात है, इंट्रोडक्शन देने से पहले ही, ग्रीटिंग्स करने से पहले ही कोटेशन डाल दी तो बहुत बढ़िया इम्पैक्ट जाता है। द व्यूअर कैन हैव द व्यू दैट यू हैव अबंडेंस ऑफ वोकैबुलरी इन योर माइंड एंड यू हैव लॉट्स ऑफ नॉलेज, सो यू मस्ट कोट सम लाइन बिफोर ग्रीटिंग एनीवन। ठीक है, वी आर ऑल नाउ कनेक्टेड बाय द इंटरनेट लाइक न्यूरॉन्स इन अ जायंट ब्रेन। जैसे जायंट ब्रेन में न्यूरॉन से जुड़े होते हैं, ब्रेन में जैसे न्यूरॉन जुड़े होते हैं, वैसे ही हम लोग भी इंटरनेट से जुड़ गए हैं। अब उसने इंट्रोडक्शन शुरू किया है कि ऑनरेबल चार्जेस टीचर्स एंड माई वर्दी अपोनेंट्स, थैंक यू फॉर गिविंग मी द अपॉर्चुनिटी टू ज्वाइन दिस डिबेट ऑन द टॉपिक सोशल मीडिया एंड इट्स इफेक्ट्स के लिए। आई एम मुकुल महिमा, यानी कि जो भी हैं आप, एंड आई वुड लाइक टू स्पीक इन फेवर ऑफ द मोशन। फेवर के लिए पहले ही बताया है कि सारे पॉजिटिव पॉइंट बताने। ठीक है, हाउ मेनी पीपल डू नॉट हैव ए स्माइल ऑन देयर फेस ऑन फाइंडिंग एन ओल्ड फ्रेंड ऑन फेसबुक। फेसबुक पे ओल्ड फ्रेंड को देख करके किसकी फेस पे स्माइल नहीं आती। वेल, सोशल मीडिया हैज़ रिमूव्ड ऑल द बैरियर्स एंड बाउंड्रीज टू कम्युनिकेशन बाय ब्रिंगिंग द ग्लोब ऑन अ सिंगल प्लेटफॉर्म। क्या किया है, सारे बैरियर सारी बाउंड्रीज को ख़त्म कर दिया है पूरे संसार को एक ही प्लेटफॉर्म पे ला करके। वाइल बिजनेस अपॉर्चुनिटीज हैव वाइडन, बिजनेस अपॉर्चुनिटी बढ़ चुके हैं। मार्केटर्स रीच हैज़ ब्रॉडन, जो मार्केट है उसकी रीच भी, उसकी पहुंच भी बढ़ चुकी है। इट कीप अस अपडेटेड अबाउट एवरीथिंग गोइंग ऑन इन एवरी नूक एंड कॉर्नर ऑफ द वर्ल्ड। एवरी नूक एंड कॉर्नर का मतलब क्या होता है, हर जगह संसार के हर कोने में जो रियल घटनाएं होती रहती हैं उनसे हमें अपडेट करा रहती हैं। जैसे कि इमरजेंसी अलर्ट है, अनाउंसमेंट है, डिक्लेरेशन है, कोई भी चीज़ है, ये सभी हमें सुविधाजनक रूप से पहुंच जाती है। किसकी वजह से, सिर्फ सिर्फ मीडिया की वजह से, सिर्फ सिर्फ सोशल नेटवर्किंग की वजह से। इट प्रोवाइड्स फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड दस एनेबल्स एवरीवन टू स्पीक देयर माइंड। ठीक है, फ्रीडम देता है कि हम बोलें और इसलिए हर एक की माइंड को हम अच्छे से पढ़ सकते हैं। Not to forget the incalculable access it provides to the extensive information. Of course, yes, हमारी information को भी extend कर देता है ये। With so much advancement and innovation, it would be an unimaginable worldwide social networking. ठीक है, वर्ल्ड वाइड सोशल नेटवर्किंग है इसमें और वर्ल्ड वाइड इम्पैक्ट है सोशल मीडिया का हमारे ऊपर। Someone has rightly put, अब जब हम इसको एंड कर रहे हैं तो अपने वर्ड्स में इसको एंड करेंगे, कोटेशन देते हुए एंड कर दिया है। Yes, social media is addictive, perversely because it gives us something what the real world lacks. बिल्कुल सही है, social media ने हमें क्या किया है, छोटा सा सीमित कर दिया है। ठीक है, हमें एक जगह पे लाके खड़ा कर दिया है। इसने हमें वो सब कुछ दिया है जो कि एक रियल संसार में नहीं मिलता है। इट गिव्स अस इमीडिएसी डायरेक्शन एंड अ वैल्यू एज एन इंडिविजुअल। बिल्कुल एक इंसान की तरह ही हमें इमीडिएसी डायरेक्शन और वैल्यू दी है। लास्ट में आपने थैंक यू बोलना है, बट नॉट इन दोज टू वर्ड्स, बट राइट द होल सेंटेंस लाइक थैंक यू वेरी मच फॉर योर कोऑपरेशन फॉर लर्निंग वेरी पेशेंटली माई फॉर लिसनिंग वेरी पेशेंटली माई वर्ड्स। ठीक है, सो इन दिस वे आई थिंक यू आर एबल टू राइट अ डिबेट इन अ वेरी इफेक्टिव वे। सो इफ यू हैव एनी डाउट देन आस्क मी। टिल देन थैंक यू वेरी मच।